ये आदमी इस बच्ची की लबड़ को खिलौना का तोड़ देता है और उसे भला बुरा कहने लगता है। तभी उस बच्ची को पिता देख लेता है और बच्ची के पास आता है। तभी उस बच्ची के पिता लकड़ी पे डिजाइन करके अपना कलाकारी दिखाने लगता है। जब तक ये पिता अपने बच्ची के लिए लकड़ी का खिलौना बनाने लगता है, तब तक आप लोग चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूले और आप किस कंट्री से हो कमेंट करना ना भूले। फाइनली ये पिता अपने बच्ची के लिए लकड़ी का एक प्यारा सा खिलौना बना लेता है और उस बच्ची को दे देता है और वो बच्ची बहुत खुश होती है।